चहकारते फिरते हैं जो गुलशन में परिंदे, क्या शहद की मक्खी की मुलाकात है इनसे। आशिक है कुमरी पे के बुलबुल की है शैदा, या खींच के लाता है इसे सैर का चस्का। दिल बाग की कलियों से तो अटका नहीं इसका, भाता है इसे इनके चटखने का तमाशा। सब्जे से है कुछ काम के मतलब है सबा से, या प्यार है गुलशन के परिंदों की सदा से। भाता है इसे फूल पे बुलबुल का चहकना, या सर पे बैठे हुए कुमरी का ये गाना। पैगाम कोई लाती है बुलबुल की जुबानी, या कहती है फूल के कानों में कहानी।